Praise the Lord. We as believers, we make a lot of choices. We are faced in our life to make choices, and we choose what is best or what is appropriate for us. And what we choose decides or reflects what we value most, what we want to serve or what we desire most. And we pray that God gives us strength and wisdom to choose the right thing. Turn with me to Psalm 1 and let us see what Word of God tells us. When we look at this psalm, we read that blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked. And here we see that he makes a choice that he will walk not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of a sinner, nor sits in the seat of scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. So we see in this psalm, a psalmist talks about what he chooses, that he chooses not to sit with the wicked, not to stand in the way of the sinners. And we also see in Joshua 1:8, where Joshua talks about, you know, that we need to delight in the law of God, that we should meditate in the law of God. And when we read this psalm and we come to 6th verse, for the Lord knows the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Now, the word that we need to focus on is way. What way or what road we choose is important. And it shows the way or road that you choose, God watches over that. The scripture talks about it, that God watches the way that you have chosen. And we pray day and night that we choose right path. We choose righteousness over wickedness. We choose holiness over unholiness. That we choose to serve God. That we choose to delight in God's law rather than to be delighted in the worldly pleasure. We delight in God's law. Church, let us pray that as a church, as a body of Christ, we will delight in the law of God. In His word, we will delight. That we will derive our ultimate pleasure in worshiping God and serving Him. Let us pray. Lord, we want to thank You for this day. Thank You, Lord, for Your mercy, for Your kindness, O Lord. Yes, Lord, as we look back, we see Your hand, O Lord, Your mighty hand that has helped us, O Lord, that has led us, O Lord. And we pray, O Lord, that You will bless us with wisdom and understanding, O Lord, that comes from You, O Lord, that we will choose right path, O Lord. We will choose righteousness over wickedness, O Lord, that we will delight in Your law, O Lord, that we will find our pleasure in You, O Lord, in Your word, O Lord God, and not in the worldly pleasure, O Lord. Lead us, guide us, O Lord, in Your way, O Lord. Help us to serve You, O Lord, that we will find our purpose in You and You alone, O Lord God. As a church, O Lord, You have called us, O Lord, to bring glory to Your name, O Lord, to glorify Your name, O Lord, to proclaim Your word, O Lord, to proclaim the good news of our Lord Jesus Christ. I pray, O Lord, that You will help us, You will strengthen us, and follow Your word, O Lord God. In Jesus' name I pray, amen. Praise the Lord. Of the darkness shining, Jesus, light of the world, shine upon us, set us free by the truth You now bring us. Shine on me, shine on me, shine, Jesus, shine, fill this land with the Father's glory. From the shadows into Your radiant, by the blood I may enter Your brightness. Search me, try me, consume all my darkness. Shine on me, shine on me, shine, Jesus, shine, fill this land with
display your likeness, ever changing from glory to glory. Mirrored, your male light, tell your story. Shine on me, shine on me, shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. काफी है मेरे लिए,
यहोवा राफा, तू करता चंगा, मिली चंगाई तेरे काल से। यहोवा शामा, तू संग रहता, हर जरूरत पूरी करता है, बस तू काफी है। सुप्रभात कलीसिया, we come this morning to worship the Almighty God. आज सुबह में हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर की आराधना करने के लिए आए. Every day is a gift from God. और हर एक दिन परमेश्वर की ओर से एक वरदान है. This morning it's a privilege to come into His presence and worship Him. और आज के दिन ये सौभाग्य की बात है कि आज की सुबह में उसके समक्ष उसकी उपस्थिति में आते हुए उसकी आराधना करने के लिए. Shall we close our eyes and thank God for this morning? और आइए हम अपनी आंखों को बंद करें और परमेश्वर का धन्यवाद करें आज की सुबह के लिए. Loving Heavenly Father, we thank you for this morning. प्रिय पिता, धन्यवाद करते हैं आज की सुबह के लिए. We thank you, Father, for your presence. धन्यवाद करते हैं आपकी उपस्थिति के लिए. You are our God, we worship you.
आप हमारे परमेश्वर हैं, हम आपकी आराधना करते हैं। You are not only our creator, but you are our redeemer too, Lord Father. और आप हमारे सिर्फ उत्पत्ति करने वाले परमेश्वर नहीं, परंतु उद्धार करने वाले परमेश्वर भी हैं। You are our savior. आप हमारे उद्धार करता है। You saved us, Lord Father, from the penalty of sin, Lord. और प्रभु आपने मृत्यु के दंड से हमें बचाया है। You have opened a new way for us, Lord Father, so that we can come into your presence. और पिता आपने हमारे एक नया मार्ग को खुला किया ताकि हम आपकी उपस्थिति में आ सके। Thank you, Father, for the blood that washed us clean, Lord. और धन्यवाद करते प्रभु उस पवित्र लहू के लिए जिसने हमें शुद्ध किया है। We thank you, Father, for every privilege that we have in you. और धन्यवाद करते हर एक सौभाग्य के लिए प्रभु जो आप में हमारे पास है। We thank you, Father, for your provision. धन्यवाद करते आपके प्रावधानों के लिए। We thank you, Father, for your protection. धन्यवाद करते आपकी सुरक्षा के लिए। We thank you, Father, for the peace that we enjoy in your presence. और प्रभु धन्यवाद करते उस शांति का जिसका हम आनंद लुप्त उठाते हैं आपकी उपस्थिति में। We thank you, Father, for your presence this morning. धन्यवाद करते हैं आपकी उपस्थिति के लिए सुबह में। We acknowledge your presence. हम कबूलते हैं, स्वीकृत करते हैं आपकी उपस्थिति। Even as we continue in your presence, Lord. और जैसे हम आपकी उपस्थिति निरंतर में बने रहते हैं। Speak to us, Lord. हमसे बातें कर प्रभु। We want to hear your voice, Lord Father. और प्रभु हम आपके वचन को सुनाने को सुनना चाहते हैं। Speak to us this morning. आज की सुबह में हमसे बातें कर। Prepare our hearts to receive your word. और प्रभु हमारे हृदय को तैयार कर आपके वचन को ग्रहण करने के लिए। Give us your grace to obey you in everything. और प्रभु हमें अनुग्रह दे कि हर एक बातों में आपकी आज्ञा पालन कर सके। All that we do may bring glory and honor to your name. और हम जो कुछ भी करते हैं प्रभु, सब कुछ करते हैं वो आपके नाम को महिमा ले आए। We thank you, Father, for answering your prayers. और धन्यवाद करते हैं हमारी प्रार्थना का जवाब देने के लिए। In Jesus name. यीशु मसीह के नाम। Amen. Amen. Praise God for his presence this morning. प्रभु को धन्यवाद करते हैं उसकी उपस्थिति के लिए आज के सुबह में। Once again we could gather together in this manner. और एक बार फिर हम इस तरीके से एक बार इकट्ठे हो सकते हैं। It's all because of his grace. और ये सब उसके अनुग्रह के कारण। Let us thank God for his grace. और परमेश्वर को धन्यवाद करें उसके अनुग्रह के लिए। Thank God for his the word he has given to us. और धन्यवाद करें उन वचनों के लिए जो उसने हमें दिए हैं। The word that encourages us. और वचन जो हमें उत्साहित करता है। The word that teaches us. और जो वचन हमें सिखाता है। And for the spirit that leads and guides us. और उस आत्मा के लिए जो हमारी अगुवाई करता है, हमें सिखाता है। This morning shall we turn our Bibles to 1 Corinthians chapter 1 verses 22 and 23. और आइए आज की सुबह में हम अपने पवित्र शास्त्र को खोल के एक कोरिन्थियों की किताब में पहला अध्याय 22 और 23 वचन की ओर देखेंगे। And this is what Paul says. और इस प्रकार से पौलुस कहता है। Jews demand miraculous signs and Greeks look for wisdom, but we preach Christ crucified. यहूदी तो चिन्ह चाहते हैं और यूनानी ज्ञान की खोज में है, परंतु हम तो क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह का प्रचार करते हैं। Miraculous signs और इस प्रकार से चमत्कारिक चिन्ह, गेनिंग विजडम और ज्ञान की प्राप्ति, और क्राइस्ट क्रूसिफाइड या तो मसीह क्रूस पर जो चढ़ाया गया। गिवन अ चॉइस, व्हाट वुड यू प्रेफर? अगर आपको चुनाव दिया जाता है तो आप इसमें क्या चुनेंगे? Here it says the Jews demand miraculous signs. और यहाँ पर वचन कहता है कि यहूदी तो चिन्ह चाहते हैं। And the Greeks seeks wisdom. और यूनानी जो है ज्ञान की खोज में रहते हैं। What do Christian prefer? और मसीह लोग इसमें क्या प्राप्त करना चाहते हैं? Most Christians want to see miracles happening. और बहुत से मसीह ये चाहते हैं कि चमत्कार होते हुए देखने के लिए। And many of them want to gain more wisdom. और उसमें से बहुत से लोग ज्ञान को प्राप्त करना चाहते हैं। And a very few of us want to hear Christ crucified. और हम में से बहुत ही कम लोग मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया उस प्रचार को सुनना चाहते हैं। We know that Moses performed great miracles in Egypt. और हम जानते हैं कि मूसा ने मिस्र देश में बहुत से चमत्कार किए। He parted the Red Sea. उसने लाल समुद्र को दुभागा। He fed thousands, lakhs of people for 40 years. और लाखों लोगों को उसने सालों तक भोजन दिया। He gave water from the rock. और उसने चट्टान में से जल को दिया। And these people the Jews have seen many miracles happening in their lives. और यहूदी लोगों ने उनके जीवन में बहुत से चमत्कारों को होते हुए देखा है। And Jesus also when he was on the earth performed many miracles. और यीशु मसीह ने भी बहुत से चमत्कार किए जब वो पृथ्वी पर थे। He healed the sick. उसने बीमारों को चंगाई दी। He delivered the demon possessed. और दुष्ट आत्माओं से पीड़ित लोगों को रिहा किया। He fed the hungry. और जो भूखे थे उनको भोजन दिया। And he raised the dead. और उन मृतकों में से लोगों को जीवित किया। And people were amazed at the miracles that Jesus did. और लोग अचंभित हो गए उन चमत्कारों को जो यीशु ने किया उनको देखकर। When Jesus fed 5,000 people with the 5 loaves of bread. और जब यीशु मसीह 5,000 लोगों को 5 रोटियों के द्वारा भोजन खिलाया। And these people wanted to make him the king. और ये लोग उसे राजा बनाना चाहते थे।
And Jesus, the Bible says, Jesus slipped away. और पवित्र शास्त्र ये कहता है कि यीशु मसीह वहीं से निकल गए. And they were searching for him to so that they will receive more bread. और वो उसको खोज रहे थे ताकि उनको और ज्यादा रोटी मिले. So Jesus told them. इसलिए यीशु ने उनसे कहा, Do not work for food that spoils, but for food that endures to eternal life. नाशमान भोजन के लिए परिश्रम न करो, परंतु उस भोजन के लिए जो अनंत जीवन तक रहता है. These people wanted to make him the king. Because he was providing them with the food. और ये लोग उसे राजा बनाना चाहते थे क्योंकि वह उनको भोजन देता था. And the next day they followed him so that they will get bread. और दूसरे दिन भी लोगों ने यीशु मसीह का अनुसरण किया ताकि उनको भोजन मिल सके. So this is what Jesus told them. और इसलिए यीशु मसीह ने उनसे ये कहा, Do not work for food that spoils. और नाशमान भोजन के लिए परिश्रम न करो. But for the food that endures to eternal life. परंतु उस भोजन के लिए जो अनंत काल तक बना रहता है. So they wanted this food. और इसके लिए ये लोग ये भोजन चाहते थे. They asked, What is the work we need to do for eternal life? और फिर उन्होंने यीशु से पूछा कि अनंत काल का जीवन प्राप्त करने के लिए हमें कौन सा कार्य करना चाहिए. And Jesus said, The work is this. और यीशु मसीह ने कहा कि कार्य ये है. Believe in his name. वो कहता है कि यीशु मसीह के नाम में विश्वास करो. So the people asked him, तो फिर लोगों ने उससे पूछा, What miraculous sign will you show that we will believe in you? आप कौन से चमत्कारी चिन्ह हमें बताएंगे ताकि हम आप में विश्वास करें. They have seen many miraculous signs performed by Jesus. और लोगों ने बहुत से चमत्कारी चिन्ह देखे जो यीशु ने किए. But they wanted to see more signs so that they can believe in him. परंतु वे और अधिक चिन्ह चाहते थे ताकि वे लोग उस चिन्ह को देखकर यीशु में विश्वास करें. Many people want that God should prove that he is God so that they can believe in him. और बहुत से लोग ये चाहते हैं कि परमेश्वर साबित करे कि वो परमेश्वर है ताकि वो परमेश्वर पर विश्वास कर सके. But God says you believe in me then I'll prove that I am God. परंतु परमेश्वर कहता है कि आप मुझ पर विश्वास करो तब मैं साबित करूंगा कि मैं परमेश्वर हूं. So the Jews wanted to see miraculous signs to believe in him. और इसके लिए यहूदी चिन्ह चमत्कारिक चिन्ह चाहते थे ताकि वो परमेश्वर पर विश्वास रख सके. But unless they believed in Jesus they could not be saved. परंतु जब तक वो यीशु मसीह में विश्वास नहीं रखेगी तब तक उनका उद्धार नहीं हो सकता है. No amount of miraculous signs can save a sinner. और किसी भी प्रकार का चमत्कार या चिन्ह कोई भी पापियों को बचा नहीं सकता है. So they needed to believe in Jesus to receive salvation. और इसके लिए उनको यीशु मसीह पर विश्वास करना चाहिए अगर उनको उद्धार चाहिए तो. Once the Pharisees and Sadducees came to Jesus for a sign. और एक बार फरीसी और सदूकी यीशु मसीह के पास आए चिन्ह खोजते हुए. They said, show us a sign, show us a miraculous sign so that we will believe in you. और उन्होंने कहा कि हमें चमत्कारी चिन्ह बना दिखा ताकि हम आप पर विश्वास कर सके. And Jesus said, a wicked and adulterous generation look for miraculous signs. और यीशु मसीह ने कहा क्या इस युग के जो बुरे और व्यभिचारी लोग जो है वो चिन्ह ढूंढते हैं. So when we go after miraculous signs. और इसलिए जब हम चिन्ह चमत्कार के पीछे चले जाते हैं, we become wicked and adulterous generation. और तब हम बुरे और व्यभिचारी इस प्रकार के युग के लोग बन जाते हैं. When anyone seek after miraculous sign, अगर कोई भी चमत्कार या चिन्ह के पीछे चला जाता खोजने के लिए चला जाता है, it's a sign that he does not believe in him. तो ये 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 यह बात इस बात को साबित करती है कि वो परमेश्वर पर विश्वास नहीं करता है. And the Greeks they seek after the wisdom of this world. और यूनानी जो थे वो ज्ञान की खोज में थे, वो जो संसार का जो ज्ञान है उसकी खोज में थे. And there were many Greek philosophers. और बहुत से इस यूनानी जो तर्कशास्त्री थे. The word philosophy comes from two Greek words. और दार्शनिक जो यानी तत्व ज्ञान जो कहा जाता है वो दो यूनानी शब्द से आता है. फिलियो एंड सोफिया. और फिलियो और सोफिया के शब्द से आता है. फिलियो मीन्स टू लव. और फिलियो का मतलब होता है प्रेम करना. सोफिया मीन्स विजडम. और सोफिया का मतलब होता है ज्ञान. सो फिलोसफी मीन्स टू लव विजडम. और फिलोसफी का मतलब तत्व ज्ञान का मतलब होता है क्या ज्ञान से प्रेम करना. द ग्रीक लव्ड विजडम. और यूनानी जो है वो ज्ञान से प्रेम करने के. एंड दे टुक प्राइड इन देयर विजडम. और वो अपने ज्ञान में घमंड करने के. नाउ Paul was also preaching wisdom. और पौलुस भी वो ज्ञान का प्रचार करने का. But he was not preaching the wisdom of this world. परंतु वो इस संसार का जो ज्ञान है उसका प्रचार नहीं करने का. But he was preaching the wisdom of God. परंतु वो परमेश्वर का जो ज्ञान है उसका प्रचार करने का. And Paul says here, Jews demand miraculous signs. और फिर
पौलुस इस प्रकार से कहता है कि यहूदी तो चिन्ह चाहते हैं एंड ग्रीक्स लुक फॉर विजडम और यूनानी जो ज्ञान की खोज में रहते हैं बट ही सेज वी डू नॉट सप्लाई दिस बट वो कहता है कि इन बातों की पूर्ति हम नहीं करते हैं वी डू नॉट सप्लाई व्हाट दे वांट और जो लोग चाहते हैं उसकी पूर्तता हम नहीं करते हैं बट वी सप्लाई एवरी मैन नीड्स परंतु हम हर एक लोगों की जो जरूरत है उसकी पूर्ति करते हैं ही सेज वी प्रीच क्राइस्ट क्रूसिफाइड पौलुस कहता है कि हम क्रूस को जो मसीह को जो क्रूस पर चढ़ा गया है उसका प्रचार करते हैं बिकॉज एवरी सिनर नीड्स क्राइस्ट क्रूसिफाइड और क्योंकि हर एक पापी को जरूरत है उस मसीह के जो क्रूस पर चढ़ाया गया है नो मिरेकल्स एंड नो विजडम कैन सेव अ सिनर और कोई भी चमत्कार या कोई भी ज्ञान पापी को उद्धार होने से नहीं बचा सकता When Jesus performed many miracles, जब यीशु मसीह ने बहुत सारे चमत्कार किए, many people believed in him, और बहुत से लोगों ने उस पर विश्वास किया, but most of them deserted him later. परंतु बाद में बहुत से लोग उसे छोड़कर चले गए. So we know that no amount of miracles can save a sinner. और फिर हम जानते हैं कि कोई भी चमत्कार पापी को बचा नहीं सकता. A sinner needs to come to the cross for his salvation. और पापी को क्रूस के पास आना चाहिए उसके उद्धार के लिए. And Jesus is the only way for our salvation. और यीशु मसीह सिर्फ एक ही मार्ग है उस उद्धार को प्राप्त करने के लिए. And verse 20. और 20 वचन कहता है. Where is the wise man? Where is the scholar? Where is the philosopher of this age? Has not God made foolish the wisdom of the world? कहाँ रहा ज्ञानवान? कहाँ रहा शास्त्री? कहाँ इस संसार का विवादी? क्या परमेश्वर ने संसार के ज्ञान को मूर्खता नहीं ठहराया? God is asking. The word of God is asking. Where are the philosophers like Socrates, Aristotle, and Plato? और परमेश्वर इस प्रकार से पूछता है कि कहाँ है वो दार्शनिक लोग जो अरस्तु है प्लूटो जैसे दार्शनिक लोग कहाँ पर है? They were great philosophers in Greece. और यूनानी में वो बहुत बड़े इस प्रकार से दार्शनिक व्यक्ति थे. And God is asking, where are these philosophers? और परमेश्वर पूछता है कि दार्शनिक लोग कहाँ है? The wise people of this world, these philosophers of this world, try to seek God by their own wisdom. और जो इस संसार के ज्ञानवान लोग हैं या तो इस प्रकार के जो दार्शनिक लोग हैं वो परमेश्वर को खोजना चाहते हैं इस संसार के ज्ञान के द्वारा. They are trying to find God with their own wisdom, with the human wisdom. और परमेश्वर को खोजना चाहते हैं इस संसार की और या तो मानवीय जो ज्ञान है उसके द्वारा परमेश्वर को खोजना चाहते हैं. But by their own wisdom, by their human wisdom, they cannot find God. परंतु अपने स्वयं के ज्ञान के द्वारा या मानवीय ज्ञान के द्वारा परमेश्वर को नहीं खोज सकते हैं. God knew it. परमेश्वर ये जानता था. So what did God do? और फिर परमेश्वर ने फिर क्या किया? Verse 21. अब 21 वचन. For since in the wisdom of God the world through its wisdom did not know him, God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. क्योंकि जब परमेश्वर के ज्ञान के अनुसार संसार ने ज्ञान से परमेश्वर को न जाना तो परमेश्वर को यह अच्छा लगा कि इस प्रचार की मूर्खता के द्वारा विश्वास करने वाले को उद्धार दे. God knew that the wise people of this world cannot find God by their own wisdom, by the human wisdom. और परमेश्वर जानता था कि इस संसार के जो ज्ञानवान व्यक्ति है वो संसार के ज्ञान के द्वारा परमेश्वर को नहीं खोज सकते हैं. Therefore God chose to reveal himself. इसके लिए परमेश्वर ने चुना कि अपने आप को स्वयं को प्रकट करने के लिए. And how did he do it? और किस प्रकार से परमेश्वर ने इसे किया? It says by the foolish preaching of the cross by Paul and other apostles. और उसने कहा कि क्रूस का जो प्रचार करना मूर्खता का जो प्रचार है उसके द्वारा पौलुस और बाकी प्रेरितों के द्वारा. It does not mean that preaching of cross or Christ crucified is foolishness. इसका मतलब ये नहीं कि मसीह जो क्रूस पर चढ़ाया गया उसका प्रचार जो करते हैं वो मूर्खता है. But to the wise men of this world, it seems like foolishness. परंतु इस संसार के जो ज्ञानवान व्यक्ति है उनके लिए मूर्खता है. Verse 18 says. 18 वचन कहता है. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing. क्योंकि क्रूस की कथा तो नाश होने वाले के लिए निकट मूर्खता है. For those who pride in their own wisdom. और जो अपने ज्ञान में इस प्रकार से घमंड करते हैं. Cross is foolishness. और उनके लिए ये जो है मूर्खता है. It is nonsense. और ये एक बकवास है. They won't be able to understand the plan of God. और परमेश्वर की योजना को समझ नहीं पाएंगे. They would ask, why would God send His Son to die on the cross? और वो इस प्रकार से सवाल करेंगे कि क्यों परमेश्वर को अपने पुत्र को क्रूस पर भेजना पड़ा मरने के लिए? How can the death of Jesus save a sinner? और किस प्रकार से यीशु मसीह की मृत्यु एक पापी को बचा सकती है? By human standard, it is nonsense. और अब मानवीय मापदंड के द्वारा अगर देखा जाए तो ये एक बकवास लगती है. But परंतु to us who are being saved,
it is the power of God. परंतु हमारे लिए जो जिनका उद्धार हुआ है ये परमेश्वर की सामर्थ्य है. Those who do not trust in their own wisdom, और जो अपने स्वयं के ज्ञान में विश्वास नहीं करते हैं, and acknowledge their inability to get saved by their own efforts, और ये इस बात को कबूल लेते हैं कि स्वयं की योग्यता के द्वारा अपने आप को बचा नहीं सकते हैं, for them cross is God's power, और उन लोगों के लिए क्रूस जो है परमेश्वर का सामर्थ्य है. They believe that they cannot escape God's wrath, God's condemnation, और वे विश्वास करते हैं कि परमेश्वर का जो क्रोध है, परमेश्वर का जो दंड है, उसे वो बच नहीं सकते हैं. So they have trusted in the grace of God, और इसके लिए उन्होंने परमेश्वर के अनुग्रह में विश्वास किया. And this grace of God was manifested on the cross, और ये परमेश्वर का जो अनुग्रह है वो प्रकट किया गया उस क्रूस पर. So the cross which seems like foolishness to the unbeliever, और अविश्वासियों के लिए जो क्रूस इस प्रकार से प्रतीक है कि मूर्खता का, to those who are perishing, और जिनका नाश होता है उनके लिए, as power for the sinner, परंतु ये सामर्थ्य है पापी के लिए, the one who believes, और उन लोगों के लिए जो विश्वास करते हैं, to save him from eternal condemnation, अनंत काल के दंड से उसे बचा सकता है. For the wise man of this world, और इस संसार के जो ज्ञानवान व्यक्ति है, it is foolishness, उनके लिए मूर्खता है, but it has power to save a sinner, परंतु इस क्रूस में सामर्थ्य है वो पापी को बचा सकता है. Therefore Paul says, और स्मरण के पौलुस कहता है, we preach Christ crucified, कि हम मसीह को जो क्रूस पर चढ़ाया गया है उसका प्रचार करते हैं. The Jews demand miraculous signs, और यहूदी जो चिन्ह खोजते हैं, and the Greek seek wisdom, और यूनानी जो ज्ञान में खोज में लगे रहते हैं, but we preach Christ crucified, परंतु हम मसीह को जो क्रूस पर चढ़ाया गया उसका प्रचार करते हैं, a stumbling block to Jews, और यहूदियों के लिए एक ठोकर का कारण है, and foolishness to the Greeks, और अन्य जातियों के लिए एक मूर्खता है. Paul says we do not offer what they want, और पौलुस कहता है कि जो लोग चाहते हैं वो हम नहीं देते हैं. We have something else to offer, हमारे पास कुछ अलग है उनको देने के लिए, that we preach Christ crucified, कि हम मसीह जो क्रूस पर चढ़ाया गया उसका प्रचार करते हैं. And this is a stumbling block for the Jews, और यहूदियों के लिए ये एक ठोकर का कारण है. And it is foolishness for the Gentiles, और अन्य जातियों के लिए मूर्खता है. For Jews, Christ crucified is a stumbling block, और यहूदियों के लिए कि मसीह क्रूस पर चढ़ाया गया इसका प्रचार जो है उसके लिए एक ठोकर का कारण है. Because they were expecting a king, they who would defeat all their enemies and establish a kingdom on earth. और क्योंकि वे इस प्रकार के राजा को चाहते थे जो अब उनके शत्रुओं को उसका नाश करके वो अब उनका जो उसका राज्य इस धरती पर स्थापित करने के लिए ऐसा राजा वो चाहते थे. But they do not believe because परंतु उन्होंने विश्वास नहीं किया. The Jesus who came, और यीशु मसीह जो आए, was the Messiah. यीशु मसीह जो आए वो मसीहा है. They rejected him, और उन्होंने उसका इनकार किया. He is a stumbling block for the Jews. और यहूदियों के लिए ये ठोकर का कारण है. The cross is a stumbling block for the Jews. और क्रूस जो है यहूदियों के लिए एक ठोकर का कारण है. And foolishness for the Gentiles. और अन्य जातियों के लिए मूर्खता है. And Paul says, I'm not sent to preach miracles. और पौलुस कहता है कि मुझे नहीं भेजा गया कि चमत्कार का प्रचार करने के लिए. I am not sent to perform miracles. और मुझे चमत्कार करने के लिए नहीं भेजा गया. My intention is not to increase your wisdom. और मेरी मंशा ये नहीं है कि आपके ज्ञान को बढ़ाने के लिए. But I want to preach Christ crucified. परंतु मैं मसीह जो क्रूस पर चढ़ाया गया उसका प्रचार करूं. So that every sinner may be saved. ताकि हर एक पापी उसका उद्धार हो जाए. Every sinner who believes in the message. और हर एक पापी जो इस संदेश में विश्वास करता है, that Christ was crucified for his sins, कि यीशु मसीह उसके पापों के लिए सलीब पर मारा गया, will be saved. वो उसका उद्धार होगा. So he says, we preach Christ crucified. और इसके लिए वो कहता है कि हम क्रूस पर मसीह जो क्रूस पर चढ़ा गया है उसका प्रचार करते हैं. We do not preach a Christ who turned water into wine. और हम उस मसीह का प्रचार नहीं करते जिसने पानी को दाखरस में बदल दिया. We do not preach Christ who did a lot of miracles. और हम उस मसीह का पहचान नहीं करते जिसने बहुत सारे चमत्कार किए. But we preach a Christ who died for sinners. परंतु हम उस मसीह का पहचान करते हैं जो पापियों के लिए मारा गया. He is the Messiah. और वो मसीहा है. He came down to seek and save the lost. और जो खोए हुए हैं भटके उनको खोजने के लिए वो आया. When many people are suffering because of this COVID-19. और बहुत से लोग जो पीड़ित है कोविड 19 के कारण. And many have lost their jobs because of the lockdown. और तालाबंदी के कारण बहुत से लोगों ने अपनी नौकरियों को भी खो दिया है. If you preach
the Christ crucified, अगर आप प्रचार करते हैं कि मसीह जो क्रूस पर मर गया है उसका प्रचार करते हैं, it may seem foolishness, और हो सकता है उनके लिए मूर्खता लगे, people may not be interested to hear a Christ crucified at this time, और हो सकता है कि लोग इसमें इस बात में दिलचस्पी न रखे कि इस समय में जो मसीह क्रूस पर चढ़ाया गया उसके प्रचार को सुने। Many people may be interested in seeing miracles happening in their lives। और हो सकता है कि बहुत से लोग उनके जीवन में चमत्कार होते हो, चमत्कार देने के लिए दिलचस्पी रखते हो। Or they want to hear some encouraging messages। या तो हो सकता है कि उनके जीवन में वो उत्साहात्मक तरीके से संदेश सुनना चाहते हो। So many people preach the miracles performed by Jesus। और इसके लिए बहुत से लोग प्रचार करते हैं जो चमत्कार यीशु मसीह ने किए उसके बारे में। It is true that Jesus performed many miracles. और ये सत्य है कि यीशु मसीह ने बहुत से चमत्कार किए. And he is alive. और वो जीवित है. He still does miracles. वो आज भी वो चमत्कार करता है. He is able to change your situation. वो आपके परिस्थिति को बदल सकता है. And if you are suffering, तो अगर आप पीड़ित है, और if you are in need, या तो फिर आप जरूरतमंद है, you can call on him, और आप उसे पुकार सकते हैं, his ears are open to your cries, और उसके उसके जो कान है आपकी कराहट के और खुले है. There is nothing wrong in preaching about the miracles that Jesus performed. और यहाँ पर कोई गलत बात नहीं कि जो चमत्कार यीशु मसीह ने किए उसके बारे में प्रचार करना. There is nothing wrong with encouraging people with the word of God. और लोगों को उत्साहित करना है परमेश्वर के वचन के द्वारा बहुत गलत बात नहीं है. But that should not be the only message. परंतु वही इस प्रकार का केवल संदेश नहीं होना चाहिए. We do not see Paul or the other apostles preaching about the miracles that Jesus did. और हम पौलुस या तो और दूसरे प्रेरितों को नहीं देखते क्या वो चमत्कार के बारे में प्रचार करते हुए. More than the physical healing. और इसके ज्यादातर शारीरिक चंगाई के अलावा. They were concerned about the healing of souls. और वो प्राणों की जो चंगाई है उसके बारे में ज्यादा चिंतित थे. They had only one message to the people. और उनके पास सिर्फ एक ही संदेश था लोगों के लिए. It was Christ crucified. कि यीशु मसीह जो सलीब पर चढ़ाया गया है. That's the gospel. और वो सुसमाचार है. Today we hear very rarely people talking about the cross. और हम बहुत ही इन दिनों में हम बहुत ही कम सुनते हैं लोगों को उसके बारे में प्रचार करते हुए. People preach about everything else but not cross. और लोग बाकी सब का प्रचार करते हैं क्रूस को छोड़कर. Jesus healed the sick. और यीशु मसीह ने जो रोगी थे उनको चंगा किया. He raised the dead. और मरे हुए से लोगों को जीवित किया. He fed the hungry. और जो भूखे थे उनको भोजन दिया. And he delivered the demon possessed. और दुष्ट आत्माओं से पीड़ित लोगों को रिहा किया. He did all this because he is God. और उसने ये सब कुछ किए क्योंकि वो स्वयं परमेश्वर है. And we believe that he is a miracle working God. और हम विश्वास करते हैं कि वो चमत्कार करने वाले परमेश्वर है. But we need to know that Jesus came to the world not to do miracles. और हमें इस बात को भी जानना जरूरी है कि यीशु मसीह इस धरती पर चमत्कार करने नहीं आए. He did not come to prove that he is God. और ये साबित करने के लिए नहीं आए कि वो परमेश्वर है. He is God. वो सचमुच में परमेश्वर है ही. And he came to seek and save the lost. परंतु वो जो खोए भटके हुए उनको ढूंढने के लिए आया. And the Bible is not given to us to increase our knowledge. और पवित्र शास्त्र हमें इस बात के लिए नहीं दिया कि हमारा ज्ञान को बढ़ाने के लिए. The Bible says, John says, it is given to us. और यूहन्ना ये कहता है कि ये हमें दिया गया है. So that you may believe. ताकि आप विश्वास करो. That Jesus is the Christ. कि यीशु मसीह मसीहा है. He is the Son of God. वो परमेश्वर का पुत्र है. And that by believing in him you may have eternal life. और यीशु मसीह पर विश्वास करने के द्वारा आपको अनंतकालिक जीवन मिले. So that is the purpose for which Jesus came. और यही उद्देश्य के लिए यीशु मसीह आए. He came to seek and save the lost. और इसके लिए जो खोए भटके उनको उद्धार करने के लिए आए. The Bible is given to us, the word of God is given to us so that we may believe in him and we may be saved. और पवित्र शास्त्र इसलिए दिया गया कि हम उस पर विश्वास करें और हमारा उद्धार हो. Some people misunderstand Jesus as a good teacher. और बहुत से लोग जो है वो यीशु मसीह को एक उत्तम गुरु में समझने के ना समझ होते जाते हैं. Once a young man came to Jesus. और एक बार एक जवान व्यक्ति यीशु के पास आया. And he said, "Good teacher, what must I do to inherit eternal life?" और ये उत्तम गुरु के अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए मैं क्या करूं? And what was Jesus' reply? और यीशु मसीह का उसका जवाब क्या था? He said, "Why do you call me good?" और वो कहता है कि आप मुझे उत्तम करके क्यों कहते हो? Only God is good. क्योंकि सिर्फ परमेश्वर उत्तम है. So now, was the young man wrong in calling Jesus a good teacher? तो इसका मतलब क्या ये है कि ये जो जवान व्यक्ति ने यीशु मसीह को उत्तम गुरु कहा वो गलत था? Or was Jesus saying that he is not good? और या तो फिर यीशु ये कहना चाहते थे कि यीशु मसीह उत्तम नहीं है? No. नहीं. He is good. वो यीशु मसीह उत्तम है. And he is also a good teacher. और वो यीशु मसीह उत्तम गुरु भी है. But Jesus was asking him this.
परंतु यीशु मसीह उससे ये पूछ रहे थे, डू यू एक्नॉलेज मी एज गॉड, और क्या आप मुझे स्वीकृत करते हो आपका परमेश्वर के स्वरूप में, और डू यू जस्ट एक्नॉलेज मी एज ए गुड टीचर, या तो फिर आप मुझे स्वीकृत करते हैं एक उत्तम गुरु के स्वरूप में। इवन मेनी नॉन क्रिश्चियंस believe that Jesus is a good teacher. और बहुत से गैर मसीह भी जो है वो विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह उत्तम गुरु है। There is no doubt that Jesus is the best teacher. और इसके अंदर कोई संदेह नहीं कि यीशु मसीह एक उत्तम गुरु, उत्तम शिक्षक है। His teachings are accepted by all. और उसके जो शिक्षण, उसके जो उपदेश है, वो सभी के द्वारा ग्राह्य किए जाते हैं। But acknowledging that Jesus is a good teacher. और सिर्फ कबूल ना कि यीशु मसीह एक उत्तम गुरु और उत्तम शिक्षक है। Or obeying his teachings. या तो फिर उसके आज्ञाओं का पालन करना। Cannot save a sinner. और एक पापी को बचा नहीं सकता। Only believing in the finished work of Jesus Christ on the cross. और सिर्फ ये विश्वास करने के द्वारा कि यीशु मसीह का परिपूर्ण कार्य जो उसने क्रूस पर किया, उस पर विश्वास करने Only के द्वारा। That faith can save a sinner. और सिर्फ वही विश्वास है जो एक पापी को बचा सकता है। Jesus came down from heaven. यीशु मसीह स्वर्ग से नीचे उतर आया। To offer himself as a sacrifice for our sins. और हमारे पापों के लिए यीशु मसीह ने स्वयं को बलिदान देने के लिए आया। Only believing that he died for my sin. और सिर्फ उस पर विश्वास करने के द्वारा कि यीशु मसीह मेरे पापों के लिए मरा। Can save us. वो हमें बचा सकता Not है। Not believing that good Jesus is a good teacher. और सिर्फ ये विश्वास करने के द्वारा नहीं कि यीशु मसीह एक उत्तम गुरु है। Or even by obeying his commands we cannot be saved. और सिर्फ उसके आज्ञाओं का पालन करके हमारा उद्धार नहीं हो सकता। Hebrews chapter 10 verses 5 to 7. इब्रानियों 10वां अध्याय 5 से 7 वचन। Therefore when Christ came into the world he said sacrifice and offerings you did not deserve but a body you prepared for me with burnt offerings and sin offerings you are not pleased then I said here I am it is written about me in the scroll I come to do your will O God. इस कारण वह जगत में आते समय कहता है कि बलिदान और भेंट तूने न चाही पर मेरे लिए एक देह तैयार किया होम बलियों और पाप बलियों से तू पसंद नहीं हुआ तब मैंने कहा देख मैं आ गया हूँ पवित्र शास्त्र में मेरे विषय में लिखा हुआ है ताकि ए परमेश्वर तेरी इच्छा को पूरी करूँ Jesus came as the Lamb of God. और यीशु मसीह परमेश्वर का मेमना करके आया। He came to offer himself as a substitute for all the sinners. और वो आया सभी पापियों के बदले में अपने आप को बलिदान के स्वरूप में देने के लिए। And his death on the cross was not an accident. और उसकी जो मृत्यु क्रूस पर एक दुर्घटना नहीं थी। It was according to the perfect will of God. परंतु ये परमेश्वर की परिपूर्ण इच्छा के अनुसार था। About 600 years before Jesus was crucified. और 600 साल पहले जो यीशु मसीह के क्रूस पर जाने के पहले Prophet Isaiah prophesied. और जो यशा भविष्यवक्ता ने भविष्यवाणी की थी The Lord has laid on him the iniquity of us all. और परमेश्वर ने हमारे सभी अधर्म का बोझ उस पर लाद दिया All our sins were laid on Jesus Christ. और हमारे सभी पापों का बोझ जो है यीशु मसीह पर लाद दिया गया He was crucified not because of his sin. और यीशु मसीह को सलीब पर इसलिए नहीं लादा गया क्योंकि हम उसके पाप के कारण Jesus did not commit any sin. यीशु मसीह ने कोई पाप नहीं किया। He did not know what sin was. और वो पाप से अज्ञात था। But he was crucified for our sin. परंतु वो हमारे पापों के लिए सलीब पर टांगा गया। And Philippians chapter 2 verse 6 down. और फिलिप्पियों दूसरा अध्याय 6 से नीचे वचन कहता है। Though he was God, he did not consider equality with God. He emptied himself, humbled himself, and became obedient to death. Even death on a cross. जिसने परमेश्वर के स्वरूप में होकर भी परमेश्वर का तुल्य होने को अपने वंश में रखने की वस्तु न समझा वरन अपने आप को ऐसा शून्य कर दिया और दीन कर दिया यहाँ तक कि आज्ञा करा कि मृत्यु हाँ क्रूस की भी मृत्यु सहली This Jesus who came down from heaven is God. और ये जो यीशु मसीह जो स्वर्ग से आया वो परमेश्वर है But he did not consider equality with God, his father. परंतु उसने अपने आप को उसके पिता के तुल्य नहीं समझा He emptied himself. उसने अपने आप को खाली कर दिया He humbled himself. उसने अपने आप को दीन बनाया to the point of death. और मृत्यु तक to the death on a cross. और मृत्यु क्रूस पर तक Crucifixion was a capital punishment meted out by the Romans. और कट्टर अपराधियों विद्रोहियों को सलीब की मौत जो है रोमन के द्वारा दी गई मृत्यु दंड की सजा थी। It was given only to the hardcore criminals and rebels. और ये जो दंड ये जो सजा जो थी कट्टर विरोधियों को और उसके जो विरोधी होने के उनको दी जाने की। It was the most inhuman form of punishment. और ये इस प्रकार की सजा का अमानवीय स्वरूप था।
And this crucifixion was done on carried out in a prominent place. और ये जो क्रूस पर चढ़ाए जाने के जो कार्य होने का वो खुली जगह में होने का. So that all people who travel may see. ताकि जो लोग यात्रा करते हैं ताकि वे सब लोग उसे देख सके. And this victim was hung naked on a cross. और इस प्रकार के जो व्यक्ति को पीड़ित व्यक्ति को वहाँ पे नग्न अवस्था में टांगा दिया जाने का. This was an act of shame and humiliation. और ये शर्म और अपमानजनक बात होने की. On the cross, sometimes the victims live for a long time. और बहुत से बाद इस प्रकार जो लोगों को टांग दिया जाने का वो बहुत समय तक वहाँ पर टंगे देने के क्रूस पर many hours or even many days. और कुछ घंटों तक या तो फिर कुछ दिनों तक जो वहाँ पे जीवित टंगे देने के. And in great agony, physical agony. और बहुत ही शारीरिक यातनाओं में टंगे देने के. And Jesus, though he was God himself, और यीशु मसीह जो स्वयं में परमेश्वर था उसके बावजूद he came down and died on the cross. और उसके बावजूद वो इस धरती पर आया और क्रूस पर मरा. He died a shameful death on the cross. और उसने वह शर्मनाक मौत दर्द मौत जो सह ली वहाँ पर क्रूस पर for you and me. आपके और मेरे लिए. The death on the cross is a humiliation. और जो क्रूस पर मृत्यु जो है एक अभिशाप माना जाता है. It's a shameful death. और ये शर्मनाक मौत है. And Deuteronomy chapter 21 verse 23 says. और व्यवस्था विधान 21 अध्याय 23 वचन कहता है. Anyone who is hung on a tree is under God's grace. Under God's curse. और जो वृक्ष पर लटकाया जाता है परमेश्वर की ओर से वो शापित ठहराया जाता है. Death on a cross was considered to be a curse. और क्रूस पर इस प्रकार की मृत्यु एक अभिशाप माना जाने का. Hence it seems like foolishness to die on a cross. और ये इस प्रकार से प्रतीत होने के अगर कोई क्रूस पर मरता है तो मूर्खता की बात होने की. Preaching about a man who died on a cross. और उस प्रकार के उस व्यक्ति का प्रचार करना जो क्रूस पर मरा है. A person who die like a criminal. और दो व्यक्ति एक अपराधियों के समान वहाँ पर मारा गया. It's a curse. और एक श्राप है. And preaching about him is nothing but foolishness. और उसके बारे में प्रचार करना और कुछ नहीं परंतु ये तो मूर्खता है. Verse 24 says. और 24 वचन कहता है. But to those who are called, both Jews and Greeks, Christ is the power of God. And the wisdom of God. परंतु जो बुलाए गए हैं क्या यहूदी क्या यूनानी उनके निकट मसीह परमेश्वर की सामर्थ्य है और परमेश्वर का ज्ञान है. Those who are called. और जो बुलाए गए हैं. Whether Jews or Greeks. चाहे वो यहूदी हो या यूनानी हो. Christ is the power of God and the wisdom of God. और ये मसीह जो परमेश्वर की सामर्थ्य है और परमेश्वर का ज्ञान है. When cross is a foolishness. और जब दूसरे लोगों के लिए जो क्रूस जो है वो मूर्खता है. For those who are called, it makes sense. परंतु जो लोग उस पर क्रूस पर विश्वास करते हैं उनके लिए मायने रखता है. Those who are called means those who believe in him. और जिसे बुलाया गया उसका मतलब ये है जो क्रूस पर विश्वास करते हैं. What looked like foolishness to the unbelievers. और जो अविश्वासी के लिए एक मूर्खता लगती है. Makes sense to a believer. परंतु विश्वासियों के लिए यही क्रूस एक मायने रखता है. It is power and wisdom to them. और ये परमेश्वर का सामर्थ्य है और परमेश्वर का ज्ञान है जो विश्वास करते हैं उनके लिए. For those who believe, cross is not foolishness. और जो विश्वास करते हैं उनके लिए क्रूस कोई मूर्खता नहीं है. Christ is the power of God and the wisdom of God. और मसीह जो परमेश्वर का सामर्थ्य है जो परमेश्वर का ज्ञान है. He has the power to save. और परमेश्वर यीशु मसीह का सामर्थ्य है कि उद्धार देने का. And he is the wisdom of God. और परमेश्वर का सामर्थ्य और परमेश्वर का ज्ञान है. Because Jesus is the only way of salvation. क्योंकि यीशु मसीह सिर्फ एक ही रास्ता है उस उद्धार की ओर. Therefore, for those who believe in him, और इसलिए जो कोई उस पर विश्वास करता है, he is the wisdom of God and the power of God. और परमेश्वर का सामर्थ्य है और परमेश्वर का ज्ञान है. He has power to save. और उसके पास सामर्थ्य है उद्धार करने का. And he is the way of salvation. और उद्धार का मार्ग भी वही है. He is the only way of salvation. और सिर्फ वही एक मार्ग है उद्धार का. And verse 25. वचन 25. For the foolishness of God is wiser than man's wisdom. And the weakness of God is stronger than man's strength. क्योंकि परमेश्वर की मूर्खता मनुष्य के ज्ञान से ज्ञानवान है और परमेश्वर की निर्बलता मनुष्य के बल से बहुत ही बलवान है. For the wise people of this world. और जो संसार के जो ज्ञानवान है. It is foolishness to believe in a Jesus who died on the cross. और यीशु मसीह जो क्रूस पर मरा उसके पर विश्वास करना उनके लिए मूर्खता है. They ask how can
person who died on a cross can save a sinner. और वो पूछते हैं कि जो व्यक्ति क्रूस पर मरा है वो पापियों को कैसे बचा सकता है? Because they see only his death. क्योंकि वो सिर्फ उसकी मृत्यु को देखते हैं. They do not realize that he has defeated death on the cross. परंतु ये वो एहसास नहीं करते, वो ये नहीं जानते हैं कि उसने उस क्रूस पर मृत्यु को हरा दिया. It may seem foolishness to him. और उनके लिए ये मूर्खता लगती होगी. But it was God's plan for man's salvation. परंतु ये परमेश्वर की योजना थी मनुष्य जाति के लिए, उसके उद्धार के लिए. Only the death of Jesus Christ on the cross. और सिर्फ यीशु मसीह की मृत्यु उस क्रूस पर can satisfy the wrath of God. और परमेश्वर का जो क्रोध था उसको संतुष्ट कर सकता था. By the death of Jesus, he opened a new way for man to be saved. और यीशु मसीह की मृत्यु के द्वारा उसने एक नया मार्ग को खुला किया तो मनुष्य के उद्धार के लिए. He made a new way to heaven. और उसने स्वर्ग की और एक नया मार्ग को खुला किया. Cross speaks of the atoning sacrifice. और क्रूस जो है प्रायश्चित बलिदान की बात करता है. Without shedding of blood there is no forgiveness. और लहू के बहाए बिना वह पापों की क्षमा नहीं होती है. No cross means no sacrifice. और वहाँ पर अगर कोई क्रूस नहीं है तो इसका मतलब कोई बलिदान नहीं है. No sacrifice for sins means no forgiveness. और पापों के लिए कोई बलिदान नहीं मतलब कोई वहाँ पर क्षमा भी नहीं है. No forgiveness means no eternal life. अगर कोई क्षमा नहीं है तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर अनंतकालिक जीवन भी नहीं है. It means no cross means no hope for sinners. और इसका मतलब ये है कि अगर वहाँ पर क्रूस नहीं है तो वहाँ पर पापियों के लिए कोई आशा भी नहीं है. But our faith is centered on Jesus and his cross. परंतु हमारा जो विश्वास है वो केंद्रित है यीशु मसीह और उसके क्रूस पर. That's why Peter says. और इसके लिए पत्रस कहता है. You are redeemed not with perishable things such as silver and gold. और इसके लिए पत्रस कहता है कि तुम्हारा छुटकारा चांदी और सोने के द्वारा नहीं हुआ है. But with the precious blood of Jesus Christ, a lamb without blemish. परंतु निर्दोष और निष्कलंक मेमने अर्थात मसीह के बहुमूल्य लहू के द्वारा हुआ है. The price of a redemption was paid on the cross. और छुटकारे का जो बदला था वहाँ पर दिया गया क्रूस पर. It was the precious blood of Jesus Christ. और ये था यीशु मसीह का बहुमूल्य लहू. And Paul says you are bought at a price. और पौलुस कहता है कि आपको दाम देकर मोल लिए गए हो. The price God paid for our redemption is the blood of Christ. और जो दाम परमेश्वर ने हमारे छुटकारे के लिए दिया वो यीशु मसीह का पवित्र लहू है. And this price is paid on the cross. और ये जो दाम है वहाँ पर क्रूस पर चढ़ा दिया गया. Therefore we must understand the work of Christ on the cross. और इसके लिए हमें क्रूस पर जो यीशु मसीह ने जो कार्य किया उसको समझना है. And we need to accept it. और हमें उसे ग्रहण करना है. And we need to believe it. और हमें उस पर विश्वास करना so है. That we will be saved. ताकि हमारा उद्धार हो. Isaiah chapter 53 verse 5. और यशायाह की किताब 53 और 5 वचन कहता है. He was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was upon him, and by his wounds we are healed. परंतु वह हमारे अपराधों के कारण घायल किया गया, वह हमारे अधर्म के कामों के हेतु कुचला गया, हमारी शांति के लिए उस पर ताड़ना पड़ी कि उसके कोड़े खाने से हम चंगे हो जाएं। He was pierced for our transgressions. और हमारे अपराधों के लिए वो घायल किया गया। Jesus fully kept God's law. और यीशु मसीह ने परमेश्वर की हर एक व्यवस्था का पालन किया. He did not sin by transgressing God's law. और उसने परमेश्वर की आज्ञा का उल्लंघन करके पाप नहीं किया. It was we who transgressed God's law. परंतु ये हम है जो परमेश्वर की आज्ञाओं का उल्लंघन करते. But Jesus received the punishment for our sins. परंतु यीशु मसीह ने हमारे लिए पापों की सजा ली. He was pierced for our transgressions. और हमारे अपराधों के लिए वो घायल किया गया. He paid for our sins. और हमारे पापों के लिए उसने दाम चुकाया. So that our relationship with God that was broken because of our sins could be restored. ताकि हमारा जो रिश्ता परमेश्वर के साथ में जो पापों के कारण टूटा गया था उसको पुनर्स्थापित करने के लिए. It was our sin that kept us away from God. और ये हमारे पाप ही थे जो परमेश्वर से हमें अलग रखे हुए थे. And cross is the only way by which we could be saved. और उसी एक रास्ता था, एक जरिया था जिसके द्वारा हमारा उद्धार हो सकता था. We could never save ourselves by our efforts. और हमारे प्रयासों के द्वारा हम अपने आप को बचा नहीं सकते थे. He paid for our sins. और उसने हमारे पापों के लिए दाम चुकाया. And Jesus Christ made it possible for us. और यीशु मसीह ने ये हमारे लिए संभव किया. He gave his life as a ransom for us. और उसने अपना स्वयं का जीवन हमारे फिरौती के स्वरूप में दे दिया. And he paid the price for our salvation. और हमारे उद्धार के लिए उसने दाम चुकाया है. That's why the prophet says he was pierced for our transgressions. और इसके लिए इस प्रकार से भविष्यवक्ता कहता है कि हमारे अपराधों के कारण वो घायल किया गया. He was crushed for our iniquities. और इसके लिए हमारे अधर्म के कामों के हेतु वो कुचला गया. The punishment that brought us peace was upon him. और हमारे शांति के लिए उस पर ताड़ना पड़ी.
And by his wounds we are healed. और उसके कोड़े खाने के द्वारा हम चंगे किए गए. And he declared it is finished. और उसने कहा, घोषित किया, ये पूरा हुआ. It is done on the cross. और ये क्रूस पर पूरा हुआ. When you believe in the finished work of Jesus Christ on the cross. और जब हम विश्वास करते हैं यीशु मसीह के परिपूर्ण कार्य को उस क्रूस पर. You are set free. तो आपका उद्धार होता है. If you believe in the Lord Jesus Christ. और आप यीशु मसीह पर विश्वास करते हो. The Bible says, if the Son sets free, you are free indeed. और पवित्र शास्त्र कहता है कि अगर पुत्र आपको स्वतंत्र करता हो, तो सचमुच आप स्वतंत्र हो. 1 Corinthians chapter 1 verse 30. और 1 कोरिन्थियों 1:30. It is because of Him that you are in Christ Jesus, who has become for us wisdom from God, that is our righteousness, holiness, and redemption. परंतु उसी की ओर से तुम मसीह यीशु में हो, जो परमेश्वर की ओर से हमारे लिए ज्ञान ठहरा, अर्थात धर्म और पवित्रता और छुटकारा. Jesus Christ has restored our relationship with God the Father. और यीशु मसीह ने हमारा जो संबंध परमेश्वर के साथ था, उसे पुनर्स्थापित किया. He has become wisdom for us. और वो हमारे लिए ज्ञान बना. It means he is our righteousness. इसका मतलब ये है कि वो हमारी धार्मिकता है. Our holiness. हमारी पवित्रता है. And our redemption. और हमारा छुटकारा है. We have no righteousness of our own. और हमारे पास स्वयं की कोई भी धार्मिकता नहीं है. It is he who justified us. और ये परमेश्वर यीशु है जिसने हमें धर्मी बनाया है. And he set us apart for his glory. और परमेश्वर यीशु ने हमें उसकी महिमा के लिए अलग रखा है. And he has redeemed us by his blood. और उसने अपने पवित्र लहू के द्वारा हमें छुटकारा किया है. Verse 31 says. और 31 वचन कहता है. Therefore let him who boasts in the Lord. और इसके लिए जो घमंड करे, वो प्रभु में घमंड करे. Salvation is solely the work of God. और उद्धार जो है, वो सिर्फ परमेश्वर का कार्य है. It's not because of our good works. और ये हमारे अच्छे या भले कार्यों के कारण नहीं है. We have nothing to boast about. और हमारे पास कुछ भी नहीं है घमंड करने के लिए. We are not saved by our own efforts. और हम अपने स्वयं के प्रयासों के द्वारा हमारा उद्धार नहीं हुआ. It is solely because of the death of Jesus Christ on the cross. और ये सिर्फ यीशु मसीह के क्रूस पर जो उसने अपना जो जान दी, उसके कारण है. So we have nothing to boast about except on the cross of Christ. और हमारे पास घमंड करने के लिए कुछ भी नहीं, सिर्फ इसके अलावा के यीशु मसीह का जो क्रूस है, उस पर घमंड करने. Are we ashamed of the cross? और क्या हम शर्मिंदगी महसूस करते हैं क्रूस के बारे में? When you say the cross, we are talking about the death of Christ on the cross. और जब हम क्रूस के बारे में कहते हैं, तो इसका मतलब ये कि क्रूस जिस पर यीशु मसीह मारा गया. We are not ashamed of the cross. और हम क्रूस के बारे में शर्मिंदा नहीं है. But we boast on the cross. परंतु हम क्रूस पर घमंड करते हैं. We do not seek miraculous signs. हम चमत्कारिक चिन्ह नहीं मांगते. We do not seek wisdom. और फिर हम ज्ञान को नहीं खोजते हैं. But we seek the face of the one who redeemed us. परंतु हम उस परमेश्वर का मुख खोजते हैं जिसने हमको छुटकारा दिया, हमारा उद्धार किया है. We seek the face of the one who died on the cross for us. और हम उसका मुख खोजते हैं जिस जो हमारे लिए वहाँ पर क्रूस पर मरा. So we boast about him. और हम उसके बारे में घमंड करते हैं. We will not boast about us. और हम अपने बारे में घमंड नहीं करते. We have nothing to boast. हमारे अंदर कुछ भी नहीं घमंड करने के लिए. Except Christ and his cross. और सिर्फ यीशु और उसके क्रूस के अलावा. What shall we do now? और अब हम क्या करें? What is our responsibility? और अभी हमारी जिम्मेदारी क्या है? Jesus done everything on the cross. यीशु मसीह ने सब कुछ कर लिया उस क्रूस पर. He finished the work. उसने उस कार्य को पूर्ण किया. He said it is finished. उसने कहा कि पूरा हो गया. And what are we supposed to do now? और फिर अभी हमें क्या करना चाहिए? We are called to follow him. और हमें बुलाया गया है कि कहा गया है कि उसका अनुसरण करने के लिए. Hebrews chapter 12 verse 2. और इब्रानियों की किताब 12 अध्याय दूसरा वचन. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. और विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर ताकते रहे, जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था, लज्जा की कुछ चिंता न करके क्रूस का दुख सहा और सिंहासन पर परमेश्वर के दाहिने जा बैठा. We are pilgrims and strangers on this earth. और हम इस धरती पर परदेशी और अजनबी है. We are asked to fix our eyes on Jesus. और हमें कहा गया कि हमारे आंखों को यीशु की ओर केंद्रित करने के लिए. And follow him. और उसका अनुसरण करने के लिए. He is the way to the Father. और पिता की ओर वही एक मार्ग है. We are called to follow him. और हमें बुलाया गया है उसका अनुसरण करने के लिए. And Jesus said, follow me. और यीशु ने कहा कि मेरे पीछे हो लो. And Paul says, follow me as I follow Christ. और पौलुस कहता है कि जिस प्रकार से मेरे पीछे चलो, जिस प्रकार से मैं मसीह का अनुसरण करता हूँ. He is the author and perfecter of our faith. और वो हमारे विश्वास का कर्ता और सिद्ध करने वाला है. He willingly died on the cross. यीशु मसीह स्वयं की इच्छा से वहाँ पर क्रूस पर मरे. Here it says he willingly endured the cross and bore our shame.
और वो कहता है कि वो अपने स्वयं से उसने उस कुश को कुश का दुख सह ले लिया और हमारे दुखों को उठा लिया because the joy set before him और उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था that joy was to see you and me with him in heaven और वो आनंद ये था कि आपको और मुझे एक साथ में उस स्वर्ग में देखने का he endured the cross for you and me और उसने कुश को सहा आपके और मेरे लिए he bore the shame he suffered the shame so that you and me will be with him in heaven aur usne us sharm ko seh liya us sharm ko usne kaha taki aap aur main uske sath mein wapas swarg mein rahe so he willingly suffered the shame aur iske liye usne swai ichcha se us sharm ko seh liya so we are asked to run this race fixing our eyes on jesus aur iske liye hame bulaya gaya kaha gaya hai ki is daud mein daudne ke liye apni aankhon ko yeshu ki or kendrit karte hue do not look at anyone else aur kisi aur ki or hame nahi dekhna because no one else is perfect kyunki aur dusra koi paripurn nahi hai only jesus is perfect aur sirf yeshu masih paripurn hai he endured the cross for you and me aur usne us krus ko seh liya aapke aur mere liye he bore our shame aur hamare sharm ko usne seh liya therefore we are not ashamed of the cross aur iske liye hum krus ke bare mein शर्म महसूस नहीं करते हैं। We boast about this cross. और हम इस क्रूस के बारे में घमंड करते हैं। The cross is no more foolishness to us. और ये क्रूस जो है हमारे लिए अभी कोई मूर्खता नहीं। Once it was, it's a sign of, it's a symbol of shame and curse. और एक बार वो एक प्रतीक था यहाँ पर शर्म का और शाप का। Today for us. परंतु आज वही क्रूस हमारे लिए। It's the power of God and the wisdom of God. आज वो हमारे लिए परमेश्वर का सामर्थ्य है, परमेश्वर का ज्ञान है। Jesus took our shame and curse on himself. और यीशु मसीह ने हमारी जो शर्म है, हमारा जो शाप है, अपने स्वयं पर ले लिया। Therefore we will boast on Jesus and his cross. और इसके लिए हम घमंड करेंगे यीशु मसीह पर और यीशु के क्रूस पर। Shall we close our eyes? आइए हम अपनी आंखों को बंद करें। And thank God for Jesus. और धन्यवाद करें यीशु। Thank God for his cross. धन्यवाद करें उसके क्रूस का। Thank God for the blood that has redeemed us. और धन्यवाद करें उस लहू का जिसने हमें छुटकारा दिया है। We are what we are not because of our efforts. और जो कुछ भी हम हैं हमारे स्वयं के प्रयासों के कारण नहीं है। It is because of the blood that saved us. और परंतु ये उसके लिए उसके कारण है जो लहू जो हमारे लिए बहाया गया। We are saved by his grace. और उसके अनुग्रह के द्वारा हमारा उद्धार हुआ। Let us thank God for sending his son to save us. और परमेश्वर का धन्यवाद करें कि उसने अपने पुत्र को यीशु मसीह को भेजा हमारे उद्धार के लिए। Heavenly Father, we thank you for your plan for our salvation. स्वर्गीय पिता धन्यवाद करते हैं आपकी योजना के लिए हमारे उद्धार के लिए। We could ever knew you unless you revealed yourself to us. और प्रभु हम आपको जान भी नहीं पाते अगर आप स्वयं अपने आप को प्रकट न करते तो। Demonstrated your love on the cross. और क्रूस पर आपने अपने प्रेम को प्रकट किया। You sent your son to bear our shame, Lord. आपने अपने पुत्र को भेज दिया हमारे शर्म को सहने के लिए। Jesus bore our shame and our curse. यीशु मसीह ने हमारी शर्म को और हमारे शापों को सह लिया। He endured the cross for us. और उसने क्रूस की मुट्ठी से ली हमारे लिए। He suffered for our sins. और हमारे अधर्म के हमारे पापों के लिए उसने दर्द सहा। By his stripes we are healed. और उसके कोड़े खाने के द्वारा हम चंगे हो चुके हैं। Thank you Father for reminding us once again this morning. और धन्यवाद करते पिता एक बार फिर हमें स्मरण दिलाने के लिए आज की सुबह में। That the foolishness of God is wiser than man's wisdom. कि परमेश्वर की मूर्खता मनुष्य के ज्ञान से ज्यादा है। A man without the spirit cannot understand the things of God. और मनुष्य बिना आत्मा के परमेश्वर की बातों को समझ नहीं सकता। For they are foolishness to him. क्योंकि ये उसके लिए मूर्खता है। And he cannot accept it because they are spiritually discerned. और वो उसे ग्रहण नहीं कर पाता है क्योंकि आत्मिकता के द्वारा ये बातें ग्रहण होती है। We thank you Father for revealing this truth to us. और धन्यवाद करते पिता इन सत्य को हमारे ऊपर प्रकट करने के लिए। We thank you Father for the Holy Spirit. धन्यवाद करते पिता पवित्र आत्मा के लिए। Because of the Holy Spirit we can discern your word Lord Father. और पवित्र आत्मा के कारण प्रभु हम आपके वचन को समझ सकते हैं। You have revealed your plan of salvation to us Father. और परमेश्वर आपने अपने उद्धार की योजना को हम पर प्रकट किया है। It's not because of our efforts. और ये हमारे प्रयासों के कारण नहीं है। It's because of your grace and grace alone. और ये सिर्फ आपके अनुग्रह और सिर्फ आपके अनुग्रह के कारण है। We thank you Father for each one of us. और पिता धन्यवाद करते हैं हमें से हर एक व्यक्ति के लिए। We pray Father for those who have listened to this word today this morning.
और पिता हम प्रार्थना करते हैं उन लोगों के लिए जो आज की सुबह में इस वचन को सुन रहे हैं। Let your word encourage each one of us to boast on your cross। कि आपका जो ये वचन है हमें से हर एक व्यक्ति को उत्साहित करे कि आपके क्रूस में गमन करने के लिए। We are ever grateful to you, Father, for the cross। और प्रभु हम आपका बहुत ही आभारी है आपके क्रूस के लिए। And for the price you paid for our redemption। और उस दाम के लिए जो आपने हमारे उद्धार के लिए चुकाया है। Thank you once again, Father, for speaking to us this morning। और पिता एक बार फिर आपको धन्यवाद करते हैं आज के सुबह में हमसे बातें करने के लिए। Let your name only be glorified। और प्रभु सिर्फ आपके नाम को महिमा मिले। In Jesus name we pray। यीशु मसीह के नाम से हम प्रार्थना करते हैं। Amen। Amen। Thank you। God bless you। धन्यवाद। परमेश्वर आपका आशीषित करे। Fears of